अस्सलामुअलैकुम दादाजी, खैरियत तो है? अल्लाह का शुक्र है बेटा। तुम बताओ खैरियत से हो? जी दादाजी, मैं आज आपसे कुछ मालूम करना चाहता हूँ, क्या बताओगे? जी पूछिए बेटा, क्या बात पूछनी है आपको? मैं ये मालूम करना चाहता हूँ कि अल्लाह पाक ने अपने वलियों को कितनी ताकत दी है। क्या आप किसी अल्लाह के वली का जिक्र करेंगे मुझसे? किसी अल्लाह के वली की बात सुनाएंगे आप मुझको? जी बेटा, मैं आपको कलियर के बादशाह हजरत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियरी की एक करामत सुनाता हूँ। आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा लेना कि अल्लाह ने अपने प्यारे वलियों को कितनी ताकत दी है। हुजूर साबिर पाक अलाउद्दीन अली अहमद कलियरी रहमतुल्लाह अलैह कलियर शरीफ में आ चुके थे तो लोग आपसे हसद रखते थे, जलते थे। आपकी करामातों को लोगों ने जादू बताया। एक मर्तबा कुछ लोगों ने एक बकरी को चुराया और खा गए और उस बकरी का मालिक अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियरी के पास गया और कहने लगा, हुजूर मेरी बकरी चोरी हो गई है, आप बता दीजिए। हुजूर अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियरी ने वहाँ कुछ लोगों को बुलाया और कहा, यही लोग वो चोर हैं जिन्होंने बकरी चुराई है। और वो लोग सरकार से जला करते थे, उनकी करामातों को जादू बताया करते थे। उन्हें ये नहीं पता था कि अल्लाह को वली कितनी ताकत वाला होता है, अल्लाह उन्हें कितने अच्छे मर्तबे, ऊंचे मर्तबे देता है। उन्होंने कहा, ए हजरत, ये इल्ज़ाम हम पे आप गलत लगा रहे हो, ये बहतान है, खामोखा का बहतान है। हजरत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियरी ने बकरी के मालिक से कहा, ए शख्स, उस बकरी के नाम को पुकारो और कहो कहाँ हो। उस शख्स ने जब बकरी को आवाज़ लगाकर पुकारा तो उन चोरों के शिकम से आवाज़ आई और आवाज़ आई और उस बकरी ने कहा, जो ये बात, ये राज से पर्दा साबिर पाक ने उठाया है, ये बिल्कुल सच है। वो सारे चोर परेशान हो गए। उनके जब शिकम से आवाज़ आई तो ये बेटा अल्लाह के वलियों की ऐसी शान होती है। सुभान अल्लाह, दिल बात हो गया सरकार साबिर पाक की करामत सुनकर। सुभान अल्लाह।